देखते हैं कितना मुश्किल है एक एरोप्लेन विंडो को तोड़ना। तो गाइस शुरू करता हूँ अपने हाथ से। ओह, तो गाइस अब मैं कोशिश करता हूँ इस हथौड़े से तोड़ने की। भाई ये तो स्क्रैच भी नहीं आ रहे इसमें। भाई लिटरली एक भी स्क्रैच नहीं आया और तुम लोग को दिखाने के लिए कि ये हैमर असली में कितना स्ट्रॉन्ग है। देखो नीचे यहाँ पे ईंट है, ठीक है, ईंट को मैं अगर मारता हूँ तो ये देखो पूरी ईंट टूट गई। पर भाई देखो एरोप्लेन विंडो नहीं टूट रही है। तो गाइस अब टाइम है इस ग्लास ब्रेकर को यूज करने की, क्योंकि ये जो ग्लास ब्रेकर है अगर तुम किसी भी कांच पे मारते हो तो पूरा कांच टूट जाता है। अब इसे टेस्ट करते हैं एरोप्लेन विंडो पे। 3, 2, 1। यो, हल्का सा कांच ब्रेक हुआ है यहाँ पे, पर इससे भी कुछ नहीं हो पाया। तो गाइस अब फाइनली टाइम है एक असली एक्स को यूज करने का। अरे भाई लिटरली ये टेढ़ा हो गया। अगर ये एक्स एरोप्लेन विंडो को तोड़ देता है तो तुम लोग को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। सब्सक्राइब।